तो आज मैं फिर आ गया। हमारे नेचुरल फ्रेंड्स हैं ये, और जब कभी सुबह शाम जब भी मन होता है तो यहाँ आ जाते हैं और बस इन्हें सुनते हैं, देखते हैं और मज़ा आता है। ये अद्भुत बया चिड़िया का जो घर है, बस देखते ही जो है मन प्रफुल्लित हो जाता है और बरबस मैं इन्हें कैमरे में कैद करने लगता हूँ। तो आप भी आनंद लीजिए।